4 ऐसे कुत्ते जो जिन्हें गुस्सा आने पर ये किसी की नहीं सुनते। और लास्ट वाला तो सबका बाप है। जानने से पहले पिटबुल को पसंद करने वाले लाइक एंड सब्सक्राइब करो। नंबर 4, डॉबेयरमैन। एक इंटेलिजेंट डॉग। ये इतना पावरफुल है कि 7-8 आदमियों को तो अकेले ही संभाल लेगा। नंबर 3, हल्क पिटबुल। इस डॉग को सही ट्रेनिंग मिले तो ठीक, नहीं तो यह आपके पूरे गांव के लिए कयामत है। नंबर 2, तुर्किश कंगाल। एक शिकारी डॉग जिसे भेड़ ओ की रक्षा के लिए पाला जाता है, और अगर इसने आपके ऊपर हमला कर दिया तो आपको कोई नहीं बचा सकता। नंबर 1, पिटबुल, जिसकी गुस्सा और पावर के आगे कोई नहीं टिक सकता। ये डॉग मरना पसंद करेगा लेकिन पीछे नहीं है सकता।